पहुंच चुका हूं मैं भाई मनाली मॉल रोड के अंदर हूं मैं अभी। आप देख सकते हो मनाली में जो है अभी बारिश हो रही है गाइस, और आप देख ही सकते हो इस तरह का पानी जो है मॉल रोड के अंदर बहना स्टार्ट हो चुका है गाइस। आप इसी से ही अनुमान लगा सकते हो गाइस कि बारिश कितनी हो रही है गाइस। अभी शायद आपको कैमरे में बारिश अभी दिखाई ना दे गाइस, तो मुझे लग रहा है गाइस आज रात में ही जो है मॉल रोड में स्नोफॉल आने वाली है गाइस। जैसे भी स्नोफॉल आती है